Dr. Arvind Chopra, Dr. Ajit Damle, my Bhabhi, Mrs. Nahar, Shivani, and dear friends. At the first onset, let me express my deep gratitude for asking me to come here, light the lamp, and speak something as a Margadarshan. In fact, when I met Dr. Arvind Chopra, I think 25 years before, he had come from AFMC in Delhi and started working with us. And I could find out, even at that time, what spark he had and what enthusiasm he had. And I am very happy to tell you today, I find the same enthusiasm, same spark, looking the same way, except few hairs and less, but otherwise it's the same. Dear friends, to start the rheumatology practice at that time was very risky. Nobody was venturing to only restrict to a rheumatology and practicing that with full depth and knowledge and commitment. He mentioned about Nahar, P.C. Nahar. I remember Bhagi that time, both of you had come to me and then you were coming to the gym also for the exercises. Like Arvind Chopra, in his field, Dr. Nahar, Mr. Nahar was also great in his field of administration and running the industry. I visited him a couple of times in his office. His office was big. And every time when anybody used to go to him, he will give a smile, he will receive with a lot of pride, and that was his specialty. He never thought of himself in the whole life. He will think of others, and precisely this was his great quality, because of which Mr. Bajaj asked him to come and join the Bajaj Auto, and he then expanded the auto with leaps and bounds. Pain, everyone gets in life, somebody has got weight, maybe because of rheumatism. But he was a person that when Dr. Chopra diagnosed him that your pain is not due to osteoarthritis, it is due to rheumatoid arthritis, he read everything about rheumatism. That time internet and Google and things were not available. But he brought the books, he read, he found out some other books, and then he became equally or more knowledgeable about the disease. That is his second quality which I can admire, can speak about it. When he was told to come for exercises, I used to find him in our gym along with Bhabhi to come every day, and he will do exercises. Whatever has been told to him in terms of medicine, in terms of exercises, my dear friends, this is what learning from him. Without questioning, he will follow to the last core, and that is one specialty which we should learn from him. He was a very knowledgeable, extraordinary person. But regarding doctor, he used to tell me, I select a doctor, I trust him, and then if he tells me to jump from the 10th floor, I will jump, because that is his responsibility, not mine. You know, that particular approach, giving faith, putting a faith in patient, a faith in doctor, was a very big quality we found that time, which is gradually now getting less and less and less. And unfortunately, the patients are confused. Because I will just come to the present environment. If we advise something, the patient will go to the Google and search and this and that. Then they will go for second opinion. Somebody will, always next man wants to prove better than first man. So he will tell something, same thing, but in different words, and there will be more and more and more confusion. In this situation, I remember Mr. P.C. Nahar, that please learn that quality from him, that once you trust one doctor, doesn't matter, don't ask him any question. How many days I have to take, ask him, what way I have to take medicine, what I have to follow, and believe me, that faith will give you extraordinary energy face and fight the pain and the discomfort which may be there because of the lack of movement in the joint. Third important point I want to mention is whenever anybody gets discomfort, pain, joint movement, he will never feel solid. He will look at a person who has got more severe problem
and then he will compare him with that and he will express his gratitude to the God. Oh God, I am so grateful to you that as compared to him, my agony is much less, and that is another approach we must learn from him to fight the pain that experience. Look at the person who has got more pain. Express the gratitude to the God that he has given you less pain. And this is another way to gain a strength. Believe in God, believe in somebody, so that your pain should suddenly get stuck. If you only look at the pain and yourself, then it will bother you every moment. But if you give it to God, if you submit to the God, if you put it to the God, he will take care of your pain, and the same pain will you will follow your pain less and less. I will quote you one example. One friend of mine who was an engineer, and he, along with some ladies, started journey from Delhi to Pune in Jhelum in very hot sun and very hot summer. Everybody sitting in the train was in pain, too much hot. He said to himself, this summer is not going to bother me and my journey would be comfortable. Believe me, in spite of hot sun, that time even air conditioning was not there to that extent as it is there today. He was some middle class. He couldn't afford the air conditioning ticket also. But even in middle class, without air conditioning bogie, his journey was so comfortable as compared to other ladies who were doing push all the time. So that is another quality of Nahar. That decide yourself, oh, this is not going to bother me. And I am going to get to that confidence. So that level of confidence, accept it in confidence. If you say, why I should get it and why I am having this trouble, accept whatever you have got, which Mr. Nahar is to tell us, and fight it. Fighting after acceptance is of course very easy. If suppose, now I can put my wife, we call her very nice. Then I tell my wife, oh, you shout too much, etc. He says, where do I shout? No, I don't shout. Of course, this will be at high pitch. But if you accept that I shout, my voice becomes loud at certain level, then and then you can improve and make it at lower level. But if you don't accept, then you will never. That is one more quality Nahar had, that we will accept the situation. And then you will be in a better position to improve. So, dear friends, today we are having a celebration, recognition of one prize and one lecture in the memory of Mr. Nahar is a great thing. 4 points my is catering, which I am seeing from all these years, about 15-20 years, what they are doing. My has got 4 principles. First is humbleness. I find, including yourself, all the members of the Mai are very humble. Very, very humble. They don't show off. And that is the first thing we should learn from Mai is humbleness. Second thing what we should learn is gratitude. You know, unless you have the habit or an acceptance of gratitude, once there is one, Sadhu Vaswani Mission, Sadhu J.P. Vaswani, I went to him once, and he was taking food, so he first made namaskar to the God and then he started taking food. I asked him, why do you do namaskar? Because in religious things, we do certain things as a ritual, but he gave me a very different answer and which stuck to my head so well. He told me, in the world, there are 2/3 of the people who do not get meals 2 times a day. I am eating meal, good quality, 2 times a day. So why should not I express every time before I take food, why should not I express gratitude to the God? And that appealed to me so much that God has made me in this position. God has made us in this position. Why we should not be grateful to Him? So second important part, my does, they always express gratitude towards others. Third is
The third and fourth important point, give and forgive. Whatever they would like to give, they will always give. Why this Mission India come together, why patients are brought together, by sharing your experiences, by talking to each other, आपण म्हणतो ना दुःख सांगितल्याने कमी होतं, तसं सांगितल्याने संगतीने बाय टेलिंग अदर्स यू गेट लेस पेन, बट ॲट द सेम टाइम बाय शेअरिंग युअर जॉय यू इन्क्रीज द जॉय. बोथ द थिंग्स हॅपन बाय बीइंग टुगेदर अँड दॅट इज द फोर्थ क्वालिटी. गिव इज इम्पॉर्टंट इन माइंड. फोर्थ पॉइंट, यू नो समबडी हॅज हर्ट यू, somebody may not have given treatment, some your daughter-in-law or your mother-in-law has hurt you every time, so why should we keep that in our mind? Forgive. The fourth quality Maya have found in you is forgive. Unless and until you have the ability to forgive, your agony, mental and physical, will not be permanent. And these are the four points which I learned from Mr. Nahar. Apart from that, my what Baba Bhabhi me daughter Anjakati Kashi to administration. How best one can do? He was very strict administration. He was very good husband, very good father, very good friend, very humble person to object. We are from the same community. So he used to meet in marriage parties here and there socially. He was very social that time. He will cut jokes, he will give a lot of other information, and he will forget that he was CEO of big company of Bajaj. So that was big quality. You know, so many good qualities I can find, I can talk about him. But the time is less and my something started ringing in me, so I'll cut short. But I'm glad today that in his memory, lectures will have started, and person no way less than Mahendra Nath has come all the way from Bangalore. Now Mahendra Nath, you are coming all the way from this lecture from Bangalore. Is it not a great thing for us? So that's the one. Apart from his professional skills, give. He wants to share with his knowledge to others. He wants to give, make you knowledgeable. It's quite a to take a trouble to come all the way to Bangalore here, stay, spend one whole day, yesterday and today, 2 days, you are sparing for this function. We very heartily welcome you. We are so grateful to you. We express our gratitude that you have come all the way to give us your experiences, knowledge, to diminish our suffering and agony, and you are the first person of the series is a opening battle. I'm sure will be enhanced more and more every day, because people like Ajit Dhamne are there. You know, Ajit Dhamne is one quality, attention to details. You know, before, I remember, when we were working together, one day night I saw him at 9 o'clock in the operation theater. I asked him, what are you doing? Sir, tomorrow there is one nailing and plating I have to do. I am confirming whether all the sizes of nails are there or not, whether all the instruments are there or not. You know, this is called as attention to details. He will not just tell someone, "Arey nurse, or this Kamal, you do this and see that you are ready." No. He will see to himself that it is bed ready. Whatever is not there, he will phone the printer and somebody to get different sizes of nails. So that why it's so? Because he believes his patient should not suffer because of the want of some proper implant for the surgery which is not available. So dear friends, when people like Ajit Dhamne are around with us, we have got no worry that everything will be given attention to detail and it will be the more and more progressive. Shivani, I'm so grateful to you for your introducing me, felicitating me. मला वाटलं शाल तू नुसतीच देणार, पण तू शाल व्यवस्थित माझ्या एव्हरीथिंग अटेन्शन टू डिटेल. थँक्यू व्हेरी मच भाभी. आपण वेळ काढून आला तर ह्या फंक्शनला तुमच्याशिवाय ग्रेसच नाही, तुमचंच फंक्शन आहे. आता आफ्टर पी सी नाथ शी हॅज टू बी ॲक्टिव पार्ट अँड टू बी लुकिंग आफ्टर माई, दॅट शोज द कमिटमेंट अँड ग्रॅटिट्यूड. I am very happy, I welcome you, and I am thankful to you, Bhabhi, that you are here. She is looking as cheerful as you are looking. I don't think I am playing case, but I am.
Only a head may become little right, but they are there. That's the difference. Well, without taking much of your time, Arvind, thank you very much for calling me to lamp the light and share my experiences or Margadarshan. मार्गदर्शन काय करणार मी, माझे काय जे थोडेफार अनुभव आहेत ते मी सांगण्याचा प्रयत्न केला आयुष्याचे. आणि एकदा ज्याला आयुष्याचं गणित समजलंय ना, त्याला आणखी काही पुढे काय लागतच नाही. आहे त्या परिस्थितीत आपण आनंदी कसं राहणार? देवाला रोज मी रोज घरातून बाहेर पडताना देवाला नमस्कार करतो. मला त्यांनी डॉक्टर केल्याबद्दल, आई वडिलांना नमस्कार करतो, त्यांनी मला चांगले कल्चर मला संस्कार दिल्याबद्दल, आणि त्याच्या नंतर गुरूंना नमस्कार करतो, त्यांनी मला शिक्षण दिल्याबद्दल. आणि अशा प्रकारच्या एक्सप्रेशन ऑफ ग्रॅटिट्यूडने माझा रोजचा दिवस खूप आनंदी जातो, उत्साही जातो. आणि आजही ॲट एज ऑफ 80 मला संध्याकाळी कंटाळल्यासारखं वाटत नाही. अशा तऱ्हेचं जर आपण आयुष्य ठेवलं तर जे काही जीवने आयुष्य दिलेलं आहे, जितके दिवस दिलेले आहे, ते आपण आनंद घेऊ शकू, जेवढा आपल्याला दुसऱ्यांना मदत करता येईल ते करू शकू, तेवढे माझे विचार सांगून माझं भाषण थोडं लांबलं, माफ करा, पण लांबलेलं भाषण संपवतो. नमस्कार. थँक यू डॉक्टर संजय. डॉक्टरांनी त्याला बऱ्याचशा गोष्टी सांगितल्या. माझ्या मराठी मित्रमैत्रिणींसाठी त्याच्यातला एक दोन गोष्टी मी पुन्हा सांगते. एक म्हणजे ज्या डॉक्टरकडे तुम्ही जाल त्या डॉक्टरवरती पूर्ण विश्वास ठेवा. सर, ज्या डॉक्टरकडे जाल त्याच्यावर पूर्ण विश्वास ठेवा. आणि लक्षात ठेवा, तुमच्यापेक्षा जास्त दुःखी लोकसुद्धा या जगात आहेत. माझा अनुभव सांगते तुम्हाला, खूप दुखा लागलं, खूप दुखा लागलं, आज उद्या जो आता असह्य झालं म्हणून मी दवाखान्यात जाते. डॉक्टर चौकडच्या दवाखान्यात आपण तिथे बसून तपश्चर्या केल्याशिवाय त्यांचं दर्शन होत नाही. त्या दरम्यान इतक्या प्रकारचे पेशंट बघते की जेव्हा माझी काय येते डॉक्टरांच्याकडे जाते, डॉक्टर म्हणतात सांग ताई काय होतंय तुला, मला काय होतंय, मला काय आठवत सुद्धा नाही की मला काय होतंय. इतक्या प्रकारचे पेशंट पाहिल्यानंतर आपोआप दुःख विसरलं जातं. तसं आपल्या पेशात खूप दुःख झेलणारे लोक आहेत, अतिशय त्रास करणारे, त्यांच्याकडे बघितलं तर आपला सहज हलका होईल. आणि अगदी सोप्पातला सोपा उपाय आहे, डॉक्टरना सुद्धा माहिती नाही असं मी एक गुप्त उपाय तुम्हाला सांगते. स्वतःच्या मनावर ताबा ठेवा, म्हणजे काय करा, आनंदी ठेवा. शरीराला काय होतंय ते त्यांची जबाबदारी डॉक्टर बघून घेत. मी डॉक्टर नचिकेत कुलकर्णींना विनंती करते की त्यांनी सर्दीने इंतजार होता आहे सूरज का, मी सूर्याला दिसली. सर्दीने इंतजार होता आहे सूरज का, गर्मी में इंतजार होता है चांद का, और हमको इंतजार होता है डॉक्टर चोपड़ा का. किसका? सर, के एच एस सर, यू फिनिश्ड योर टॉक 10 मिनट्स इन एडवांस. I've never heard KHS wishing 10 minutes before then. Because Sarajan, the shabd hai na, they are like rose petals. They mala numab nahi hai, they Sarajan numab hai. When KHS talks, you want to hear him, I will admit, you want to hear him more and more and more. Or, I was, mala sa, ahsas hai like that, sir is going to finish the talk. I looked at my watch twice. I thought maybe my watch is wrong. It's running giving time. Because he was getting to the conclusion. And I felt like going and telling the sir, all only the proper thing. But thank you very much, sir. Dekho, bhaiyo, behno. Aaj hum koi bhi doctor ki tarah baat nahi kar rahe. Ye to baat sahi hai na? Because you are not talking like doctors. Because this is your function. This is patient's function.
हमने भी निर्णय किया कि हम डॉक्टर की तरह बात नहीं करेंगे, आपकी बात सुनेंगे और उसके उत्तर देंगे, क्योंकि आप ही के मुद्दों का फंक्शन है। बट ये हमारे लिए भी कुछ बहुत ही पर्सनली मेमोरेबल इवेंट्स होते हैं, एंड फॉर मी इट्स अ ग्रेट मेमोरेबल इवेंट। आई कांट हेल्प इट कि जब गुरु हो केचस जैसा तो शिष्य को किस बात का डर। मैंने सर से शायद अगर नहीं सीखा, सीखा तो वो भी, पर ऑब्वियसली ही इज ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड आई एम अ रूमेटोलॉजिस्ट। और ये उन दोनों की बात है जब ऑर्थोपेडिक्स हड्डी की बीमारियों के और जोड़ों की बीमारियों के बीच में बहुत तकरार था, बीमारियों में भी तकरार था और डॉक्टरों में भी तकरार था, बिकॉज एक प्राकृतिक नियम है, हम अपना खाना बांट तो सकते हैं, हम ये चाहते कि हमारे साथ हमारा खाना ही छीन ले। पर अक्सर दुनिया में होता भी है। And I want to put on record the fact that I left the army, I'm ex-army, you all know that, देखने में लगता है ex-army, और बात ही वैसे करता हूँ like a soldier. I got a phone call from Dr. Malviya from Delhi, जो कि बहुत ही एक सुप्रसिद्ध rheumatologist है, कि चोपड़ा तुम शायद कभी करो, अभी जो भी तुम करोगे, but Dr. Sanjay थी मेरे थे दिल्ली में, and he was talking to me that I want a rheumatologist. मैं चाहता हूँ कि Sanjay थी स्टूडियो में एक rheumatology department, संधिवात का department हम शुरू करें, ताकि मिल लो, तुम जानते हो उनको क्या? मैं कहा हमको सर को ध्यान नहीं होगा, उसके पहले मैंने दो बार सर्जरी कर ली थी, क्योंकि मेरे अपने परिवार के बहुत ही कुछ निकट के लोगों का सर ने ऑपरेशन किया था, मैंने एक बार हिप रिप्लेसमेंट देखा था सर को करते हुए, और वो हिप रिप्लेसमेंट आज भी मैं आपको बताना चाहता हूँ कि 80 साल की मेरी वो थी गोवा की तरह, आपका मजे होती जो चाहते 80 ईयर्स की होती, शी वेरी बैड फ्रैक्चर लेग ऑफ फीमर एंड शी वेरी क्लोज सर फ्रॉम मेरे बाबा जो कि मैं हूँ, एंड वी हैव टेकन हर टू बिकॉज नो बी रेड टू ऑपरेट एंड शी वाज नॉट रेड टू बी इन द बेड। क्वालिटी ऑफ लाइफ मुझे अब तक याद है, शायद 30 साल पहले की घटना है, और द आर्मी एंड केचस वॉज ऑफकोर्स वेरी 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 यंग देन and very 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 dynamic. So he didn't take a minute, he said yes, she needs surgery. Parsi hoti thi, guy my age now hoti, guy my age rahi. It did not time. And I was surprised, I said, koi baat chit nahi, koi medical, koi detail, diabetes, hypertension, butti na jayegi table pe yaar. No, hesitation. He really said, we will pray. Of course, you want to pray. He told me, I said, you want to work? I will make you work. And I saw that magic happen. Me with the chavat kar kar. Aap vishwas ki baat karte, mene khud vishwas dekha. He will not remember, he will remember the patient. And after that, she survived for almost 17 years. She died at the age of 97. Other areas, but I'm just talking about the fact that she was so happy that she had found one doctor who didn't take a minute to say, irrespective of the risk, of course, their sir's expertise. Aapko chal raha hai? Hum chal raha hai. Ye bhav hai. So I was telling that I knew him, so I told him, I went to him, I said, sir, I'm Dr. Chopra and my VS, I'm going to go. Ah, of course, you start, don't worry, start. So I said, sir, my rheumatology training will be complete. I am going to go and do another advanced training course in rheumatology. No, sir, I am concerned you are a rheumatologist. And after a few days, he still saw that I was not putting my stamp. I was just writing as a physician, rheumatologist. He said, I am going to stamp, right, rheumatologist. You are a rheumatologist, sir, I am concerned. But I have done that training. I still remember, basement with this, I am going to sit. Sir, I am stamp, rheumatologist. So that's a beginning. तो रूमटोलॉजी को शायद मैंने जैसे कि मैंने बोला कि मैंने कुछ सीखे, एक सब्जेक्ट है बहुत कॉमन है, उसको छोड़कर सब कुछ सीखा गुरु से, सब कुछ आपसे सीखा। आप विनम्रता की बात करते हैं, यू आर एग्जाम्पल ऑफ विनम्रता। आप मिठास की बात करते हैं, यू आर एग्जाम्पल ऑफ मिठास। झगड़े नहीं किए बहुत सारे, बहुत झगड़े, आप दल पार्टी की तरह काम किया और बोला कि सर यू नो आई एम एक्सामिनर, बोले हाँ ठीक है आई नो दैट, बट प्रेम कभी नहीं होगा। हमने जब सोचा कि यू नो ही विल बी एग्री, ही विल गिव अ गुरु, नेवर, वर्क इज वर्क, पर्सनल थिंग्स आर पर्सनल थिंग्स,
हमारे बुद्धों को समझे सर, हमने कुछ बात की सर से, बहुत सुंदर व्यक्तिगत बातें हैं. आई कैन नॉट फॉरगेट दोस थिंग्स एंड स्टिल सो मेनी इयर्स लेटर शिष्य के लिए कितना वो महान पल होता है जब उनके गुरु स्वयं वहाँ बैठे हों और वो उनको जो है एक दक्षिणा की तरह ये भेंट करता है कि सर इतना कुछ आप से सीखे और वो गुरु जो चाहता है कि मेरा शिष्य मिल सके आप. एंड दैट आई सीन इन द इंस्टीट्यूट इज नॉट अ मैटर ऑफ ओनली पवार देयर. आई सीन अब वो कहाँ कहाँ पहुँच गए. शिष्य के बारे तो सब समझते हैं, सीख कर किताबों में लिखा हुआ और किताबें तुम पढ़ गई तो इंटरनेट आ गया. क्यों जो कुछ कभी थी इंटरनेट पूरी कर दी, बीमारी देना शुरू कर दी इंटरनेट, दर्द देना शुरू कर दी इंटरनेट. बट सर थैंक यू वेरी मच, दिस इज माय लाइफ टाइम्स प्रिविलेज व्हाट आई लर्न फ्रॉम यू आई कैन नेवर रिपे यू. बट व्हेन समथिंग लाइक दिस हैपेंस आउट ऑफ कोइंसिडेंस, ना तो सर ने प्लानिंग की इस पल की ना मैंने प्लानिंग की, बट इट हैपेंस. और मैं आपको एक बात और, मैं बहुत मानता हूँ इस बात को कि प्रकृति में कोई भी चीज़ रैंडम नहीं होती. नथिंग इज रैंडम इन नेचर, एवरीथिंग इज प्लान्ड, प्री प्लान्ड, प्री डेस्टिन्ड. और आपको मुझे मिलना है तो विधाता की विधि है. मैं बहुत बार पेशेंट को बोलता हूँ, आई डोंट थिंक इट्स वेरी स्वीट ऑफ पेशेंट्स टू बिलीव दैट ऑल ऑफ अस आर गॉड्स, वी आर नोवेयर नियर गॉड्स. बट मेनी टाइम पेशेंट कम्स डॉक्टर काय करना है इतनी आधार बांट लेते हैं, यू नो इट इज नेचुरल एंड जनरल. अरे उसी था ऐसी स्थिति में आ जाए तू मराठी भी सीखिए सर के इंस्टीट्यूट से. जब फकीर भी मैं मराठी सिखाया इट्स बिकॉज दे डिडंट टीच मी द करेक्ट मराठी. सर अरे मराठी एंड गर्लफ्रेंड के लिए होती है So let me talk about pain and the topic that my friends are going to me is on the joy and sorrow of pain. बहुत सुंदर विषय है और बहुत चर्चा की जा सकती है इसके ऊपर. आज जो शुरुआत हुई है विशेषकर दीपा ने तो सबके आंसू आंखों में आंसू भर दिए और वो शायद था जॉय ऑफ पेन. मेरे जीवन में सॉरो था बट इट ब्रॉट अप द जॉय ऑफ पेन. आई नो यू मिस्ड ऑन सो मेनी थिंग्स इन लाइफ व्हिच दीपा सेड एंड देन गीता सेड अबाउट सो मेनी थिंग्स दैट शी मिस्ड इन लाइफ. बट यू कुड सी दैट जिस भावना से इन दोनों लोगों ने बोला आज मॉर्निंग में द लाइफ स्टोरी, आई एम श्योर नोबडी मिस द जॉय ऑफ पेन. इधर जॉय में था हम नहीं चाहते कि तुझे पेन हो, अगर तुझे पेन ना होता तो हमसे ना मिलती. देखो ऐसा है हमें आपकी दुकान भी बंद करनी. हम चाहते हैं कि आप दर्द से मुक्त हो, हम चाहते हैं कि आप बीमारी से मुक्त हो, दिल से चाहते हैं, जिए जान से चाहते हैं, पर यार काम तो कुछ करना है ना.
आप रहेंगे तो हम क्या करेंगे, आप हैं तो हम हैं, इसलिए ये एक संबंध है। And I think when you talk of pain, everyone's pain is a personal experience. I do believe that कि कोई भी दो लोगों का जो अनुभव है दर्द का वो एक जैसा हो ही नहीं सकता। कितना विचित्र इस विशाल विश्व में जहाँ पे इतने करोड़ों लोग हैं और दो लोगों की जो जो अनुभव है, जो अभ्यास है, वो क्यों ना दर्द का हो या प्रेम का हो, एक जैसा क्यों? तो तर्क के अभ्यास कभी कभी एक ही सकता है, क्योंकि कोई भी इंसान दुख को याद करने नहीं चाहता, दर्द को याद करने नहीं चाहता, सुख आनंद को याद करने की प्रयास करते हैं, पर विधाता की ऐसी इच्छा नहीं। दुर्भाग्य की बात यह है कि वी नेवर फॉरगेट आवर सॉरोस, वी नेवर फॉरगेट आवर प्रॉब्लम्स, वी डोंट फॉरगेट आवर टीयर्स। तब तक बहुत समय तक हमारे जिस्म और दिमाग में रहते हैं, और जो आनंद की घड़ी होती है, व्हाट वी एंजॉय, टू मंथ दे जस्ट गो अवे, भूल जाते हैं, याद नहीं करते कि तब तभी सर ने कहा, उसके पहले आते उन्होंने बोला आनंद आनंद आनंद, आनंद को ढूंढना पड़ता है, आनंद को ऐसे बरसात का नहीं कहता, ऑफ कोर्स रेन इटसेल्फ ब्रिंग्स इन सो मच जॉय, इट्स ऑल अ मैटर ऑफ माइंडसेट, हाउ यू लुक एट इट, आई थिंक दैट्स अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फीचर। So my painful experience, I took some few notes today. I hardly ever use notes if I talk about rheumatology. But जब आपके सामने आते हैं थोड़ा सा anxiety आती है, बोलेंगे क्योंकि हमारे से पहले I know that you know you are going to talk about great things. So I think I want to share with you that all living beings get pain. और मैं सोच रहा था कि क्या बोलूँ? ये ध्यान आया। सृष्टि में हर एक जीव को दर्द होता है। ये हमारे साइंस में सो के एक्सपेरिमेंट्स, अरे चूहों को दर्द होता है, हम चूहों का एक्सपेरिमेंट करते हैं, माइस एक्सपेरिमेंट दवाइयों के बारे में, चूहों को तड़पाते हैं, चूहों में रिसर्च करते हैं जिससे कि हम एक दूसरे को अच्छा कर सकें, कितने जानवरों की हत्या होती है, हम जानते हैं कि कोई दर्द होता है। और रिसेंटली देयर वाज अ वेरी इंटरेस्टिंग, आई एम वेरी रेगुलर रीडर ऑफ, आई मीन आई डू वो छोड़ दीजिए गुड, आप भी करेंगे हम कितना रिसर्च करते हैं। So there was a very beautiful article on pain in New England Medicine. You know about the they are called breaking perspectives. But that ऐसी observation आपने किया जिससे एक science बदलती है। एक scientist ने observe किया, I think in somewhere in Africa के कहीं रेगिस्तान में, कि वहाँ पे एक बार का चूहा होता है जो कि पेड़ पे है, पेड़ particular type of mouse which lives on a tree in a desert. और उसी पेड़ के ऊपर, जो उसी पेड़ के नीचे होगी, moisture is very less. वहाँ पे scorpions होते हैं. Scorpions means बिच्छू होते हैं. और वो जो चूहा है, वो scorpion को खाकर ही जीवित रहता है. पर scorpion उसको डंक अवश्य मार, वो डर मार रहता है, जो वो कुछ नहीं होता। तो व्हाट इज द साइंटिफिक ऑब्जर्वेशन, दे फाउंड दैट चूहे को दर्द होगा ही नहीं। इन द प्रोसेस ऑफ एवोल्यूशन और थाउजेंड ऑफ इयर्स, इस चूहे में दर्द करने का एहसास ही नहीं है, कितना भाग्यशाली। सर ही हैज अ स्पेशलाइज्ड टाइप ऑफ सोडियम चैनल, वोल्टेज गेटिंग करंट्स उसके सोडियम के है ही नहीं, उसमें जीव मिसिंग है, इसमें वो जी नहीं है जिससे उसको दर्द हो, मार के रहा ब्लड डंप्स डंप मार के रहा काजा मार के। सो देयर आर सिचुएशन लाइक दिस, बट एवरीवन एक्सपीरियंसेस पेन। दोस्तों वो बात दूसरी है कि दर्द का जो एहसास है वो सिर्फ एक सुई के चुभने से नहीं होता, सुई चुभती है आपको दर्द होता है, सुई निकल जाती है आपको फिर भी दर्द होता है, बहुत दिनों के बाद अरे सुई लगी थी दर्द हो गई। इतनी विचित्र ये एक अभ्यास है, इट्स अ वेल नोन फैक्ट। आप जानते हैं धार्मिक जो एक जुनून होता है, धार्मिक भावना के अंदर जब आप बहुत एक्साइट आ जाते हैं किताब में, क्योंकि सो मेनी थिंग्स टोटली पेन, नॉट ऑन फायर, आप
सुई डाल सकते हैं आप, कहीं पर बॉडी में यूं फिरते हो। सो पेन को सिर्फ इतना समझो कि सिर्फ दवाई से ठीक हो। दैट्स माय अदर मैसेज। आज दिन भर दर्द की बातें होने वाली, याद रखो सोना है तो नहीं सो जाओ, बाद में सोनी पाओगे। और शाम को तुम एकदम ध्यान आ गया that we have a very special variety treatment on pain and arthritis. So don't worry, I'm not going to take, I'm just tagging myself and Nachiket, you tell me when you're ready for both of the times, I'll just talk. Tu tejit mato, tu tabla raha ho, par ye samay mera hai. So, I want to also tell you on a serious note that to treat pain, आपके पेन को अगर हमें कम करना है, मेजर पेन, आई वांट टू शेयर माय फ्रेंड्स आउट हियर द फैक्ट इट्स वेरी डिफिकल्ट टू मेजर पेन। पेन को मापना इतना मुश्किल है। आपका शुगर माप लूंगा, हीमोग्लोबिन माप लूंगा, आपका कोलेस्ट्रॉल माप लेंगे, क्या क्या नहीं माप सकते हैं आप, और आपका दर्द मापना मेरे लिए बहुत मुश्किल है। सो डिफिकल्ट टू मेजर पेन। सोचिए अगर आपको संधि बात है जिसमें पेन के अलावा और भी कई बातें जिनको मापना पड़ता है, एंड दैट इज वेयर द साइंस लैकिंग। साइंस की बहुत बड़ी कमी है। जब हम माप ही नहीं पाएंगे आपके दर्द को तो ठीक क्या करेंगे, सोचो। एज अ डॉक्टर आई वांट टू शेयर विद यू द फैक्ट कि इवन इन 2016 एंड सो मेनी एडवांसेस आर टेकिंग प्लेस, पूरा दुनिया बदल गई, और आज भी हमारे लिए पेन को ठीक करना बहुत ही मुश्किल है सर, जितना शायद हम यदि जॉइंट मेडिकल कॉलेज मेडिकल स्टूडेंट। सर इज योर टू बेयर दिस दैट द मोस्ट डिफिकल्ट थिंग इज हाउ टू ट्रीट पेन। ऑल डॉक्टर्स गेट वर्ल्ड एंड पेशेंट्स विद पेन कंपोज। अरे यार कहीं और चला जाना, साफ डॉक्टर का भेजा खाना है, उसकी प्रैक्टिस बोलो चाहिए अच्छी बात है। दैट्स अ सिचुएशन इज वेरी डिफिकल्ट बिकॉज टू ट्रीट पेन you have to go beyond drugs, जिसके बारे में चर्चा होगी, एक वर्कशॉप भी है। But I'm talking about joy and sorrow. There are good effects of pain. I want to give you another concept. God has given us nothing for suffering. सामने गॉड की बात शुरू की बहुत सुंदर है। fact, God has given us nothing for suffering. ये बात समझो। भगवान ने ऐसी कोई बात नहीं जो हमारी रोग के लिए, जो हमारी सफरिंग के लिए। सृष्टि में प्रत्येक जो भावना है, जो वस्तु है, जो भी हो रहा है अच्छाई के लिए। तो भैया पेन की अच्छाई क्या है? आप खांसी करते हैं, क्यों खांसी करते हैं? जिससे कि आपके जो फेफड़े में जो कुछ इरिटेट है बाहर निकले, आपको लूज मोशन हो जाते हैं। क्यों जाते हैं? जिससे कि जो पेट में आपने रात को जो लग रहे थे जीवन के लिए भरपूर गड़बड़ जारी, तो सृष्टि जी चल देना जी चल चला सब समाज में पाए जाए आप। और पेन, पेन प्रोटेक्ट्स यू। पेन जो है आपको रक्षा देता है। पेन प्रोटेक्ट्स यू फ्रॉम मेनी थिंग्स, मेनी फूलिश थिंग्स दैट यू माइट डू एट टाइम्स। थिंक अबाउट इट। हर स्थिति में नहीं, पेन हैज प्रोटेक्शन दैट। सर विल बेयर विद मी दैट टिपिकल एग्जांपल जो हम देखते हैं कई बार सर रिमोट रोड में संधि बात गुड़गे में आए, गुड़गे में संधि बात आए भरपूर दुख तो भरपूर दुख तो पेशर आ गया। Sometimes we inject a steroid to give it relief. हमने आपका पेन कम कर दिया, आपका जोड़ तक अच्छा नहीं हुआ, और आप उस रात को नाचते हैं कि आज घर में आज शादी की पार्टी है। That's for patients all the time. हमने पेन पूरा हटा दिया, you will dance, you will become so thrilled. और कुछ दिनों के बाद हमारे से संबंध तोड़ेंगे और सर के साथ संबंध जोड़ेंगे। आपने सोचा है इसलिए हम चाहते कई बार मैं बोलता हूँ पेशेंट्स को आपका दर्द पूरा कम नहीं करवा, आप छोड़ के चल जाएंगे। आई डोंट वॉन्ट प्लीज रिमेंबर दिस इज एडवांटेज ऑफ एवरीथिंग। पेन इज अ प्रोटेक्टिव वैल्यू। पेन से पूर्ण मुक्ति मत पालो। थोड़ा बहुत दर्द अपने दिल में छिपा के रखो, अच्छा है तुम्हारे लिए और हमारे लिए। सो रिमेंबर ऑल दीज थिंग्स एंड आई वॉन्ट टू टेक। दीपक तुम्हें तो आज बहुत ही सुंदर बोला यार,
pain, depression, sorrow, inactivity, no pain, physical inactivity. You are right. The murki or ande ki kahani, pehle kaun aaya? It's true that because of pain we don't exercise, arthritis, no pain. You have to break the pain. You have to tolerate it, treat it, and do exercise. तो वो तुम सुबह समझा चुके हो तो मेरा काम आसान कर दिया। तो और आपसे क्या बात करें? हाँ, दो मिनट ही और है बस, ठीक है। एंड आखिर में हम तुमसे बड़ी अच्छी अच्छी बातें आज करना चाहते हैं जो मेरे को पहले बात ही नहीं थी, सोच रहा था क्या नहीं बात की। एंड फ्रेंड्स, पेन से इसलिए भी मुक्ति नहीं हो सकती, बिकॉज पेन इज वन ऑफ द लार्जेस्ट बिजनेस इन द वर्ल्ड। पेन इज अ राइट इस बिजनेस, आपने हर चीज को बिजनेस बदल दिया, इंक्लूडिंग पेन। आई डोंट नीड टू से एनीथिंग, आप सब समझ गए। इसलिए दोस्तों, क्योंकि पेन को ठीक करना इतना कठिन है, दैट्स द रीजन व्हाई यू नीड मोर एंड मोर पेन किलर्स। देयर इज नथिंग कॉल्ड परफेक्ट पेन किलर। कोई भी दवाई है वो 100% कामयाब नहीं हो सकती, होगी भी नहीं, इट्स नॉट पॉसिबल। That's why we need more drugs. A, Boron, Brufen, Aspirin, Boron. आपके जीवन काल में आप देखना 100 अक्टूबर में देखते थे। और आज भी लोग जानते कि सबसे अच्छा पेन किलर तो वो नशा ही था। एक जमाने में जब लोग हशीश जब ओपियम जब वो लेते थे, फिर क्या हो जाता? बदमाश हो जाते थे, दीवाने हो जाते थे। फिर आई सरकार और देश दुनिया भर में बंद कर दिया, बैठ गए, नशा कर रहे सब लोग। But today, we are not for that. But आज भी हम जानते हैं कि ओपियम के बिना सब देश डोंट गो दे। United States, New York, so many states have now given the law कि yes, the doctor will use these drugs to treat pain effectively within safe limits because you cannot treat pain with them. It's a fact. You need some of those drugs. So it's a great industry. कोई बात नहीं, सबको फूलो फूलो आबाद रहो। दवाइयों को भी चलने दो आगे। और yes, और एक बात हमेशा बात करते हैं, आई थिंक सर ऑलरेडी सेड इट, सो आई स्किप मेनी पॉइंट्स। सर, यू आर सो राइट। इन 25 इयर्स ऑफ 30 इयर्स ऑफ प्रैक्टिस आई हैव रियलाइज्ड दैट द मोर यू टॉक अबाउट द पेन, द मोर पेन यू गेट। इट्स अ फैक्ट। और मेरे कुछ पेशेंट्स यहां बैठे हैं, सब जानते हैं कि मेरे आखिरी जो चार राम बाल होते हैं दवाइयों के बाद, प्रिस्क्रिप्शन के बाद, आई एम सो सॉरी, कहां गई वो? आपने सही कहा कि टाइम बहुत कम है, 24 घंटे हैं दिन भर। आई एम सो सॉरी कि हमारे पेशेंट तकलीफ होती है हमसे मिलने के लिए, लेकिन भी हमने सक्सेस किया। अरे इतना आसान करते कि आपको मिलना तो हमारी दिमाग ही चलेगी। नथिंग प्रॉब्लम। आई एम सो सॉरी, इट्स सो, आई मीन इतने पेशेंट्स हैं एंड डॉक्टर मेहता वेरी गुड टू से इन द मॉर्निंग कि जो रूमेटोलॉजिस्ट की बहुत ही कमी है, भगवान करे ये कमी बनी रहे, नहीं बनी ना रहे, आ जाए और रूमेटोलॉजिस्ट। इस लॉग इन वी डोंट माइंड हैविंग मोर रूमेटोलॉजिस्ट इन द सिटी, बट द फैक्ट इज दैट यू वर्ट पॉइंट ऑफ टाइम टू से इज ऑलवेज टेल फोर थिंग्स, और उनके बारे में चर्चा करने वालों बात नहीं, दवाइयों के अलावा प्रत्यक्ष विषय, जीवना विषय। मैं प्रत्येक कल्चर बोलते हैं कि आपने बोलना पड़ता है, हम बोलते हैं पानी भर फोड़ पियो, उसका कारण भी बताएंगे हम। तीसरी बात हमेशा आपको तो बोलते हैं, एक लाख दूध का पक्का पियो। डॉक्टर ने बोला, अरे छोड़ो उस डॉक्टर, मैं बोल रहा हूँ पियो तो पियो, कुछ नहीं होगा तुम्हारे कोलेस्ट्रॉल। और शेव मत की प्रत्येक पेशेंट का बोलते कि मानसिक वेदना और मान एक स्पष्ट होता मैं ऐसा संदेश है, चर्चा नहीं करना। आई एम श्योर सम ऑफ यू रिमेंबर, और माय स्टूडेंट्स रिमेंबर, आई ऑलवेज टेल देम चर्चा नहीं पाई जाए, तो जैसी चर्चा करी ना तो बेना पार्ट है, तो चर्चा करती, अगर तुम विश्वास नहीं मेरे पास तो नो प्रॉब्लम, अच्छा तो कहीं और जाओगे तो मुझे भी चाय की नींद मिलेगी, पर हमसे चिपके हो तो विश्वास करो और चर्चा मत करो। डोंट टॉक टू अबाउट पेन, बिकॉज फ्रेंड्स पेन बढ़ता है, वो चर्चा व्यर्थ होती है, उस गाय और भैंस की तरह हो जाते हो तो जो घास को खाती थी ना, क्या बोलते मार्केट में फाड़ वाला, हां दे भाई सर, दैट इज व्हाट हैपेंस सर, ना छोड़ते रहता है ऐसी सी ट्रेंड है, ट्रेंड है, और जी बिल्कुल सर जी। सो प्लीज डोंट डू दैट टू पेन, ट्राई टू रिड ऑफ पेन एंड डोंट टॉक मोर अबाउट पेन, बट थैंक यू सो वेरी मच।
I'm really honored by this offer, and Shivani, and I know that you can perform better, whatever. But thank you very much. I hope that I've talked about some new aspects of pain in a school talk. इसके बारे में चर्चा रहेगी, क्योंकि आपको वर्कशॉप्स है, मतलब वर्कशॉप ऑफ पेन टूडे, वर्कशॉप ऑन वेरियस एस्पेक्ट्स है. तो आपने दो दिवसों में वर्कशॉप में भी कोई डिटेल फैसला इज नॉट रियल ऑफ नंबर स्पेस और इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो विद दिस थैंक यू वेरी मच और मिलते रहेंगे. थैंक यू डॉक्टर. मैं डॉक्टर नचिकेत कुलकर्णी जी को विनती करती हूँ कि वो वाया में नहीं तू कॉल डॉक्टर नचिकेत. आई रिक्वेस्ट शिवानी टू फेलिसिटेट डॉक्टर चोपड़ा. Great honor, pride to be able to give this vote of thanks. I thank for this the organizers for this opportunity. At outset, I thank God Almighty for extending His blessings for successful conduct of this program. I initiate my vote of thanks by thanking our Padma Bhushan, the light of the show, Dr. K.H. Sanchethi, to give His valuable time, Margadarshan, which has probably set the stone and raised the standards for this program to a great extent. I thank all the faculties, Dr. Mahendranath sir to come from Bangalore, and all other faculties to give their valuable time, participate as an organizer of those workshops as well as lectures to meet the actual intent of this program, that is propagation of knowledge and empowering ourselves. I thank all trustees of MAHI to have this incentive idea, organize this convention. I thank all support staff from Pune Club, Mr. Barve, as well as the caterers to make this event a very comfortable experience. The more important probably is thanking you all delegates who participate in this wholeheartedly. And I know now the stage is going to be mum henceforth for next one day, and it's going to be the participants which are going to be talking more and make this program more lively. As doctor, we read books, we hear our teachers, and then we propagate. That's an easier job. The more difficult job is to hear that propagation, hear those teachings, and using that in your own life. So you patients are our encouragement. You are ones who inspire us to be better human beings. Thanks for being that, and thanks for participating in this program. I end this vote of thanks by inviting you all for a sumptuous lunch that will be served, and after that the real maidan in form of workshops is going to be enacted. I've been interested by sir to formally, warmly welcome you all to the banquet that we have after 7 PM at the Pune Swimming Club. Everybody is invited irrespective of registrations, non-registrations. We are a family, so meet there and have a good time talking, merrymaking and eating our lunch to a very good night. Thank you. We meet at the lunch. कन्व्हेन्शन आहे, त्यामुळे मराठी हिंदी सगळ्या भाषांचा वापर करू सगळीकडे अनुभव ठीक मराठी पाहिजे. तर सगळ्यांनी इथं सहभाग घेतल्याबद्दल शतशः आभार. या कार्यक्रमानंतर आपण आता जेवायला भेटू, त्यानंतर बरेच चर्चासत्र आहेत आणि ती चर्चासत्र या आधारावर आपला त्रास कसा कमी करायचा या हेतुपुरस्सर वेगवेगळ्या निकषांवरती आहेत, त्यासाठी आपण नक्की भेटू. आज संध्याकाळी 7 वाजेनंतर बँकवेट म्हणजे आपण स्नेह भोजन म्हणायलाच आहे, त्यासाठी भेटणार आहोत. सगळ्यांना आग्रहाचं निमंत्रण, रजिस्ट्रेशन त्याच्यासाठी गरजेचे नाही. कृपया त्यांचं सगळ्यांनी आपल्या परिवारासकट हजर राहा आणि आपण चर्चा आनंद आणि गाण्याच्या बद्दल बघू. सभी आयोजक सभी उपस्थितों को मेरा मेरी नम्र विनती है कि इसके बाद आप खाने के लिए मिलेंगे. भोजन कॉन्फ्रेंस हॉल नंबर 8 में होगा, उसके बाद कई वर्कशॉप्स है जो चर्चा सत्र होंगे आर्थराइटिस या संधिवात के विविध अंगों के ऊपर चर्चा करने के लिए, और आप
सब को शाम के 7 बजे के बाद जो है स्नेह भोजन को मदन पूर्वक निमंत्रण है, आपके परिवार के साथ उस वक्त उपस्थित रहिएगा। धन्यवाद। Thank you.
मंचावरच्या लोकांची वयाची वेळ आता संपली, आता सगळ्यांनी तेवढ्याच उत्स्फूर्तीने भाग घेऊन या चर्चा सत्रात भाग घ्यायचा आहे. जेवण खाऊन पिऊन आता आपण तयार आहोत, पोट भरलेत आणि लढाईसाठी तयार, प्रश्नांच्या भडीमारासाठी तयार. द नेक्स्ट सेशन इज गोइंग टू बी अ वर्कशॉप. दिस वर्कशॉप इज नॉट इसेन्शियली अ ट्रेनिंग मॉड्यूल, इट्स अ मॉड्यूल प्रॉबली टू इन्श्युअर that we discuss, and at the end of this workshop we are probably empowered more to handle pain in both way, medical perspective as well as non-medicine perspective. So please open up your thought. There will be initial some discussions that the panelists would bring forth, only that keeps a stage for everybody to discuss. But later on this forum would be open to anybody to ask question, even answer if any way we have a better idea to that. इस चर्चा सत्र का यही एक होगा कि हम हमारे मन में जो भी प्रश्न होंगे, जो कई बार डॉक्टर के क्लिनिक पे उनके कंसल्टेशन के वक्त सामने नहीं आते या चर्चा में नहीं आते, उन्हें यहाँ पे सबके सामने कई विचारों का मंथन करके उसके ऊपर कोई नई सिरे से प्रभाव लाया जा सकता है. सो एज अ पार्ट आई वुड नाउ वेलकम आवर एस्टीम्ड पैनलिस्ट डॉक्टर प्रवीण पाटिल. He's on stage, sir. He's a consultant dermatologist treating UK and now practicing in Kulgango and Aditya. And Dinanath Mangeshkar Hospital and Sahyadri. And now our very own my member and CRD member and now well-known dermatologist Dr. Vaijayanthi Lahu Joshi. And the two representatives from your crowd who are probably going to make their life difficult for next 60 minutes or so. And I welcome Ms. Manisha Lokande on the dais, please. The only introduction is going to be that they're representative of this crowd who are troubled with ailments of rheumatic diseases. And now I welcome the other panelists, Ms. Usha. Uma. Sorry. We'll ask the panelists to first dwell on their thoughts on management of pain, both from medical perspective and non-medical, and then probably we'll take you from them how to go ahead. And now hand over the mic to Dr. Vaijayanthi Lahu Joshi. Very good afternoon, to all of you. Namaskar. आणि हे चर्चासत्र खूप इन्फॉर्मल झाला तुम्ही, त्याच्यामध्ये जेव्हा आपण डॉक्टरला डॉक्टरच्या केबिनमध्ये न भेटता केबी भेटतो आणि त्यावेळेला कशा तुम्ही शंकाही विचारता, अगदी तसंच तेवढ्याच मोकळेपणाला असं तुम्ही आता इथे विचारू शकता तुमच्या मनातले जे प्रश्न आहेत. पण आज मेन थीम आहे या वर्कशॉपची, मेन थीम ऑफ दिस वर्कशॉप इज पेन मॅनेजमेंट. सो इट इज बेसिकली इट ऑल स्टार्ट्स विथ पेन, राईट. सगळ्यांना दुखतं म्हणून तर ते डॉक्टरकडे जातात, म्हणून तर आमची आठवण होते. ह्या दुखण्याबद्दलच थोडीशी चर्चा, म्हणजे दुखणं कसं सुसह्य करता येईल किंवा याच्यामध्ये आपल्याला काय करता येईल, काय त्रास झाला तर कधी तुम्ही डॉक्टरला अप्रोच करा याबद्दलच्या काही शंका त्यांचं मनमोकळेपणाने चर्चा करा. मी काही प्रश्नांची उत्तरं देईन, काही प्रश्नांची उत्तरं डॉक्टर प्रवीण पाटील आपल्याला देतील, आणि काही तुमच्याकडनं ज्या काही शंका येत आहेत त्यापैकी मनीषा आणि उमा या दोन माझ्या विषयांच्या बोलवल्या आहेत, याही काही याच्याबद्दलची चर्चा करतील. तर बेसिकली दोन ग्रुप आहेत प्रवीण. एक आहे ते आर्थरायटिस पेशंट की ज्यांना रुमेटॉइड आर्थरायटिस किंवा स्पॉन्डिलो आर्थ्रोपॅथी किंवा इन्फ्लमेटरी आर्थरायटिस अशा स्वरूपाचे संधिवाताचे जास्त प्रॉब्लेम्स आहेत. आणि दुसरा एक ग्रुप आहे पेशंटचा त्याच्यात कनेक्टिव्ह टिश्यू डिसऑर्डर म्हणून एक प्रकार आपण म्हणतो की जे कॉम्प्लेक्स आर्थरायटिस की ज्याच्यामध्ये सांध्यांखेरीज बाकीचे जे ऑर्गन्स आहेत त्यांची इन्व्हॉल्वमेंट दाखवतात. उदाहरणार्थ त्वचेच्या तक्रारी किंवा काही जणांच्या बाबतीत किडनी फुफ्फुसांच्या तक्रारी किंवा काही जणांच्या बाबतीमध्ये घसा कोरडा पडणं, डोळे कोरडे पडणं, जोब्रेन सिंड्रोम अशासारख्या तक्रारी. तर हा कनेक्टिव्ह टिश्यू डिसऑर्डर ही एक कॅटेगरी पेशंटची की जे आपण यंग पेशंट्स यंगच्या मी आपण आज बघतोय तिथे. तर या दोन्हीच्या संदर्भात थोडे काही प्रश्न वेगळे वेगळे असतील, या सगळ्या प्रश्नांची उत्तरं आपण बघू याच्यात काय काय निघत आहेत आपल्याला. सर्वप्रथम सुरुवात करायची, पहिल्यांदा काही प्रश्न तुमच्याकडून येणार आहेत मनीषा. नमस्कार, मी मनीषा डोईफोडे, एस एल ए पेशंट आहे. तर आपल्या सगळ्यांच्या वतीने मी मॅडमला काही प्रश्न विचारते.
माझा पहिला प्रश्न आहे मॅडम की एक्सिक्युएस ही जी गोळी आहे जी मला खूप लॉकडाऊन दिली जाते त्याचे काही साईड इफेक्ट आहेत का? एकदम जम्प करणार मी एकदम औषधं आणि त्याच्या साईड इफेक्टबद्दल मी थोडं बोलणार आहे. एक स्लाईड आहे याच्यानंतरची आपली, पण सुरुवात मी पेनपासूनच करेन. जेव्हा पेन होतं किंवा ज्या वेळेला तुम्हाला खूप दुखतंय, खूप त्रास होतोय असं ज्या वेळेला वाटतं त्यावेळेला लगेच डॉक्टरची मदत घ्यावी. अशा सिच्युएशनपासून आपण सुरू करू, मग तुझ्या औषधांच्या विषयी आपण बोलणार. पहिल्यांदा मी प्रवीणला रिक्वेस्ट करते.